मुझे तो हर दिन हरा सब्जी खिलाते हैं। अरे पापा हरा सब्जी खाने चाहिए। ये मैं खाऊंगा, ये खाऊंगा मैं। अरे पापा क्या हुआ, खा लो, यही खा लो। अच्छा, ये तुम्हारा झुट्टा मैं खाऊंगा। ये मैं खाऊंगा। अरे पापा ये जुट्टा हुआ तो क्या हुआ, खा लो। उससे अच्छा तो मैं ये हरा सब्जी खा लूंगा, लेकिन इसमें नमक ही नहीं है। पापा आपके नखरे ना बहुत हो गए, चुपचाप यही खाओ, नमक हो या ना हो उससे क्या, आपको खाना है तो बस खाओ। मैं नहीं खाऊंगा, चाहे तुम कुछ भी कर लो। अरे पापा आप तो नाराज हो गए, चलो मैं आपको कुछ अच्छा चीज खिलाती हूँ। आओ चलो पापा, आप चलो, मैं चप्पल पहनती हूँ, ठीक है ये लो, और मैं दरवाजा बंद कर देती हूँ। बहुत आए खाने अच्छी चीज। आप वीडियो को लाइक करो, मैं इनको पार्टी दे देती हूँ।